ये चला के दिखाता हूँ इसको मैं। ये देखिए, इसको अंदर देखिए, ये देखिए सिग्नल दे दिया। अब इसको चार्ज देके दिखाएंगे। इसको पहले ओपन करते हैं, देखिए, ये देखिए, ये देखिए चार्ज हो रहा है। ठीक है, ये लिथियम बैटरी का चार्जर है, नया है, मार्केट में नया है।